हेलो दोस्तों, आज जब मैं गेहूं की भरी टेरोली को लेकर पेट्रोल पंप पर ट्रैक्टर में डीजल डलवाने आया तो मुझे ये पेट्रोल पंप वाला बोलने लगा कि सर, हमारे पेट्रोल पंप पर एक ऑफर चल रहा है कि कोई भी ट्रैक्टर हमारे न्यू हॉलैंड को टोचन में हरा देता है तो हम उसके ट्रैक्टर की टंकी डीजल से फुल करेंगे, वो भी फ्री। ये सुनते ही मैंने तो अपने ट्रैक्टर को टेरोली से अलग किया और टोचन के लिए मैदान में आ गया और पेट्रोल पंप वाला भी अपना ट्रैक्टर लेकर मैदान में आ जाता है। फिर हम दोनों ट्रैक्टरों का टोचन लगा लेते हैं। दोस्तों, टोचन शुरू करने से पहले जिस भाई के भी मन में निशु भाई के लिए थोड़ा सा भी प्यार है तो कमेंट में ये वाला इमोजी जरूर सेंड करना। फिर टोचन मुकाबला शुरू हो जाता है। ये क्या, मैंने तो उसे एक झटके में ही हरा दिया और ट्रैक्टर की टंकी डीजल से फुल कराकर घर की ओर चल पड़ा।